Dear students, today I will discuss with you an important short story. It is based on science fiction, written by USA-based author. His name was Bill Brown. The story is very much interesting. It is a humorous story as well. I will discuss the theme of this story, the plot of this story, the setting of the story, and I will also try to explain this story, and I will give it a summary, and we will discuss the vocabulary items of the story as well. As you know, when we talk of a short story has definitely a setting, it has a plot, it has a theme, and it has characters in it. So around all these things, a short story revolves. We will discuss all these things in this story, and we will try to see how this story goes. Now, but first of all, let us know who was the man who has written this short story. The man's name was Bill Brown. He was born in 1910 in Oregon in the United States of America. He has worked as a journalist, as a park ranger, and also he has been a creative writer. As a young man in 1930s, he took to a expedition, a voyage that is called when you travel through sea, that is called a voyage. He took a voyage in a 30 foot long short ship, that's called schooner, in a schooner around the South Seas. And during World War II, which was fought between 1939 and 1945, the man did an expedition. He descended a river in Himalayas in a rubber boat, and he wrote two books. That is, one is Uncharted Voyage, that is based on his expedition that he took in South Seas, and the next book is his Roaring River, that he is based on these adventures of Himalaya. So the short story today, The Star Ducks, it was published in 1950, and in the magazine that is called the Fantasy Science Fiction. Though the man was a brilliant science fiction storyteller, and if you want to know more of his stories, you must read his The Trunk and The Trumpet, Medicine Dancer and Spunk Water. But unfortunately, this man did not get so much recognition. The man was not given that much fame, I must say, publicity as he deserved. So this is about this author. A author jo hai Bill Brown, 1910 mein paida hua, 1961 mein is aadmi ki maut ho gayi. To 51 saal ye aadmi zinda raha. लेकिन इसने बसती साहबी के भी काम किया है, क्रिएटिव राइटर के तौर पे भी काम किया है, और वर्ल्ड वॉर सेकंड में इस आदमी ने हिमालय पहाड़ों के बीच में से एक दरिया में एक दरियाई सफर किया, और एक रबर की कश्ती में एक सफर किया, और वो एक किताब में उसने लिखा, उस किताब का नाम है द रोरिंग रिवर। इसी तरह से इस आदमी ने 1930 में एक समंदरी सफर किया, एक 30 फुट लंबे छोटे से स्कूनर में, जहाज में, और उसका नाम है अनचार्टेड वॉयेजेस। ये दो किताबें पढ़ने के लायक हैं। इस आदमी को जो शोहरत मिलनी थी वो इस आदमी को नहीं मिल पाई। नाउ लेट अस स्ट्रेट वे कम टू द थीम सेटिंग ऑफ दिस स्टोरी। अब सेटिंग का जहां तक ताल्लुक है, हर एक कहानी किसी न किसी सेटिंग में होती है। पहाड़ हूं, गांव हूं, शहर हूं, कुछ भी हूं, यहां पे भी ऐसा कुछ है। यह आप देख सकते हैं, अगर ये तस्वीर आप देख रहे हैं, आप देखेंगे कि इसमें बाज़ाब्ता तौर पे आपको लग रहा है एक गांव की तस्वीर सी है। यहाँ पे एक आप देख सकते हैं कि इसमें एक बार्न बना हुआ है, जिसमें माल मवेशियों को एक बाढ़ जो जिसको कहते हैं, एक माल मवेशी के लिए उसमें रखा जाता है, जो मकान के सहन के आस पास कहीं पर जगह होती है जिसमें उनको रखना होता है। तो इसी तरह से फिर इसको आप रेवड़ खाना भी कह सकते हैं, वहाँ रखा जाता है। आप वो देख सकते हैं, जैसे वो लॉग्स, छोटी छोटी लॉग्स डाली गई हैं, जिसको हम कश्मीरी में हडुर कहते हैं,
तो वहां पे आप देख सकते हैं कि एक आदमी के हाथ में सफाई करने का एक आला भी है। तो ये सेटिंग है, एक मकान वहां पे आपको दिखेगा। एक ये कहानी की सेटिंग जो है ये गांव में हुई है, गांव में एल्सोप जो है मिस्टर एल्सोप एंड मिसेस एल्सोप उसके मकान के आसपास ये कहानी पूरी की पूरी, इस कहानी का ताना बाना जो है वो बुना गया है। एक दो मंजिला बिल्कुल जिसका रंग उस मकान का उड़ गया है, वेदर्ड है वो मकान, तो उसी के आसपास इस कहानी का ये आप शक्ल के जरिए देख सकते हैं। मैं आपके लिए यहाँ पे पढ़ता हूँ। द स्टोरी इज सेट इन ए रूरल लैंडस्केप, मीन्स कि कहानी जो है ये एक गांव के जो कुदरती मनाजिर हैं, गांव का जो कुदरती ज्योग्राफिया है उसी ज्योग्राफी में ये कहानी बुनी गई बताई बनाई गई है। एंड और एक गांव जो है कि डिस्टेंट मड्डी विलेज है, एक कीचड़ भरा गांव है, और इसमें एक घर है एल्सोप्स का, देयर इज ए हाउस ऑफ एल्सोप्स जो एक टू स्टोरी वेदर्ड ब्राउन हाउस है। तो इसमें क्रीम कलर फिलिगिरी लगी हुई है, जैसे आप आजकल देखते हैं जैसे वो कोई कोटिंग वोटिंग करते हैं हम, उसी तरह की है। तो इसी इस मकान के इर्द गिर्द कुछ खेत हैं और इन खेतों के साथ एक बार्न है जिसको आप बाड़ कह सकते हैं, मवेशियों के रखने की जगह है। तो इसी के इर्द गिर्द ये कहानी जो है ये बुनी गई है। सो वी मस्ट से द स्टोरी इज सेट इन ए रूरल लैंडस्केप इन ए डिस्टेंट मडी विलेज, the home of the Elsops. It is a two-story weathered house and with cream-colored filigree. There are farms around the house near and there is also a barn near the house. The rural area has but little basic amenities available. So, ये इलाका भी ऐसा है कि यहाँ पे कोई बुनियादी सहूलियात ज़्यादा यहाँ पे मुयसर नहीं है। Now let us come to the theme of the story. Now as far as the theme of the story is concerned, The Sitar Dux goes round three characters, namely Ward Rafferty, the Times reporter, and the Elsops, Mr. and Mrs. Elsop. And the story is about a visit by extraterrestrials or the aliens. The story highlights the curiosity of the reporter and the simplicity of the villagers of the Elsops. This story brings out the sharp contrast between the thinking and handling of matters by the rural folk and the urban dwellers. The story also suggests that there is possibility of life on some other galaxy of the universe, though it is not confirmed yet. यानी इस कहानी का थीम ये है कि जो वहाँ पे आप एक्स्ट्रा टेरिटोरियल्स भी हमें दिख रहे हैं, ये कहानी जो सिटार डक्स जिसका नाम है, सिटार डक्स के मतलब हो गए मतलब किसी दूसरे स्टार से लाए हुए अंडे, ये जाओ वो बतख बतख के चूजे। तो ये कहानी के हिसाब से उसी तरह से है कि इसमें तीन करेक्टर है। एक इसमें रेफर्टी है, वार्ड रेफर्टी, वो एक सहाफी है, वो एक जर्नलिस्ट है, रिपोर्टर है जो टाइम्स के लिए काम करता है, द टाइम्स। इसी तरह से इसमें मिस्टर एल्सोप एंड मिसेस एल्सोप है, वो है और वो एक गांव में रह रहे हैं। तो यहाँ पे स्टोरी में हमें हाईलाइट दो तीन चीजें हो रही हैं। कहानी क्या है ये हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन दो तीन चीजें इसमें हाईलाइट होती हैं। एक ये कि गांव के लोगों का किसी चीज के बारे में राय रखना, सोचना, वो उनका उनका तरीका अलग है, और शहर में रहने वाले लोगों का तरीका जो है वो थोड़ा सा चीजों को अपने तरीके से लेते हैं, गाँव के लोग अपने तरीके से लेते हैं। तो इसमें एक कंट्रास्ट आपको लगेगा, यू विल फाइंड ए कंट्रास्ट बिटवीन द थिंकिंग ऑफ द रूरल फोक्स एंड द अर्बन डिवेलर्स। Dwellers means the living people, but the people who live somewhere. And also, you will find इसमें आपको ये भी लगेगा कि इसमें extraterrestrial यानी aliens जो किसी दूसरे सहारे से या सितारे से, दूसरे किसी सहारे से लोग आए हैं कायनात में से कहीं पर से। तो यहाँ पे ये भी दर्शाता है कि ये possibility हम खत्म नहीं कर सकते हैं कि मुमकिन है जिस तरह हमारे निजामे शमसी में हमारी अर्थ पे life है, मुमकिन है और भी किसी जगह पे ऐसी life का होना मुमकिन है। So this is the theme of the story. Now let us straightway go to the plot of the story. A plot is story ka kya hai? Kyunki plot jo hai iska tana bona kahan pe hai? The plot revolves round Ward Rafferty, a reporter of the Times, who is called from the city to the country to investigate a mysterious plane crash near the Elsop farm. At the moment he arrives at the farm near the Elsops, he has to face a series of incidents and unusual, even typical of the Three Stooges.
The Alsops are not aware that the airplane crash occurred in their property many years ago was in fact an alien landing. Mr. and Mrs. Alsop are native folks who live isolated and have little contact to the outside world. For that reason, they are quite unlikely to realize the amazing encounter from the outer space. Ward Rafferty, on the contrary, is desperate to gather evidence to prove the existence of other forms of life. Despite that, the characters are not well developed. The plot is absolutely riveting. Though throughout the story, one cannot help but sympathize with Rafferty's misfortunes. If you want to have a good laugh, I would recommend this story. It is full of humorous and even ridiculous situations. One after another, one comes to realize that Alsops, despite being described as stupid people, are smart and honest, hard-working people. What's more, they were privy of all the technology and information that one takes for granted when you grow up in the city. तो इस कहानी का प्लॉट जो है वो रिवॉल्व करता है तीन लोगों के इर्द गिर्द. एक इसमें एक रिपोर्टर है, उसका नाम है वार्ड रेफर्टी, और इसमें दो गांव के रहने वाले एक जोड़ा है, एक मिस्टर एल्सॉप है और उसकी बीवी है मिसेज एल्सॉप. तो यहां पे क्या होता है कि इस प्लॉट में कि वार्ड रेफर्टी को एक कॉल मिलती है, उसको एक टेलीफोन कॉल मिल जाती है कि फलानी जगह पे एक दूर दराज गांव में, जो फ्रिंजेस पे है, दूर एक दूर दराज इलाके के गांव में एक प्लेन क्रैश हो चुका है. वो एकदम आ जाता है क्योंकि रिपोर्टर है, क्यूरियोसिटी है उसकी, यंग मैन है, ये सोचता है कि चलो मेरे लिए एक न्यूज हो गई, क्योंकि हर एक रिपोर्टर यही चाहता है. वो भी आ जाता है और जब वो एल्सॉप फार्मर्स के पास जहां की उसकी खबर मिलती है, जब वो वहां पे आता है तो वो वहां पे पता करता है, लेकिन उसको पहले पता चल जाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि उसको ऐसे कुछ आसार लग नहीं रहे हैं, क्योंकि क्रैश के अपने कुछ मामले हैं. तो वो जब वहां पहुंच जाता है तो वो उसको मिस्टर एल्सॉप मिल जाता है, तो वो उससे पूछता है क्या यहाँ पे कोई एयर क्रैश हुआ है. तो वो उसे कहता है नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है एयर क्रैश, हाँ 6 साल पहले यहाँ पे हुआ था और वो लोग आज फिर आए हैं, यहाँ पे बैठे हुए हैं. तो उसको उस हिसाब से वो मिसेज एल्सॉप से वो जो यही सवाल मिसेज एल्सॉप से पूछता है, तो वो क्या होता है कि वो जाता है उनके साथ, वो कुछ बातें जो करता है. लेकिन यहाँ आप देखेंगे इस प्लॉट में जो बातें हो रही हैं उसमें हमेशा लग रहा है कि कितनी बदकिस्मती रेफर्टी के साथ हो रही है, उसके ऊपर कितनी मुसीबत पे मुसीबत उसके ऊपर पड़ रही है, कितनी बदकिस्मती की बातें उसके साथ हो रही है, और एल्सॉप जो है वो बिल्कुल बाकी दुनिया से बेखबर है. लेकिन यहाँ पे एक चीज बताई गई है इस प्लॉट में कि वो थोड़े से बेवकूफ हैं, सीधे साधे लोग हैं. लेकिन इसका ये मतलब किसी भी सूरत में नहीं लेना चाहिए कि वो लोग जो हैं वो बड़े हार्डवर्किंग हैं, ऑनेस्ट हैं, ठीक है. वो उनकी सादगी की वजह से अगर इनको कहानी में बेवकूफ कहा गया है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है. मैं समझता हूँ, जहां तक मैंने देखा है, कि गाँव के लोग बहुत ज्यादा सादा होते हैं, लेकिन वो उस तरह से खुदा ना खासा ऐसी कोई बात नहीं है. वो चीजों को अपने ढंग से लेते हैं, गांव वाले लोग और शहर के लोग अपने ढंग से लेते हैं. तो इस तरह से यहाँ पे आप देखेंगे इसमें एक अमेजिंग एनकाउंटर भी हो जाता है, एक स्पेसशिप भी आप वहां पे देख सकते हैं, वहां पे उसकी भी कोई बात आ जाएगी. सो दिस इज द प्लॉट अराउंड विच द होल स्टोरी रिवॉल्व्स अराउंड दिस प्लॉट. नाउ लेट अस कम टू द समरी ऑफ दिस पॉइंट. अब हम समरी देखेंगे, इसमें हमें सब कुछ पता चल जाएगा. नाउ आई विल रीड द समरी फॉर यू, यू विल बी फाइंडिंग इट ऑन द स्क्रीन, स्क्रीन में लगा हुआ है, आप इसको देख सकते हैं, आप इसको पढ़ें. वार्ड रेफर्टी, ए रिपोर्टर ऑफ द टाइम्स, गॉट ए ब्लफ कॉल फ्रॉम समवन दैट रिपोर्टेड हिम दैट देयर वाज एन एयरप्लेन क्रैश नियर एल्सॉप फार्म. ही वेंट टू एल्सॉप फार्म टू डिस्कवर मोर अबाउट द इंसिडेंट एंड मेक ए न्यूज़पेपर स्टोरी. व्हेन ही लेफ्ट द कॉल, he could see the Alsop place. He stepped to Alsop's house and asked Mr. Alsop if there had been any airplane crash, but he denied and repeated the same information to Mrs. Alsop as she looked a little more intelligent, but she also denied. But Mrs. Alsop responded that it was not an airplane as it didn't have any wings. It was a contraption. Rafferty wanted to have a look at it, so Mrs. Alsop led him to the barn. It looked like an awkward machine, globular on the top, half inflated. Rafferty thought of a newspaper headline
local farmer builds rocket ship for moon voyage. When Rafferty went closer to the device, he collided with some imaginary lines. Mrs. Alsop said that it had some gadgets. Mr. Alsop said that it had some gadgets to prevent the device from children. He said that the aliens had come to his house. Mr. Alsop said they had come to their house 6 years ago, and this is the second time they had returned to the Alsop place to get eggs, feed and a brooder so that they could raise them in their place. As Rafferty heard about the aliens, he was interested to see and know about them, so he asked the Alsops if he could talk to them, but Mrs. Alsop told that it is pretty hard to talk to them. Mrs. Alsop asked where they came from and let Rafferty hold up his finger. If he wanted to have an answer, he felt as if he was a complete idiot. But as he raised his finger, he felt as if someone was wringing and twisting and pounding around and molding his brain into something new. Then suddenly he could see a void and dazzling light and the stars whizzing around. After some time, all these pictures were gone. He was clutching the door due to fear. When his mind was released, he asked Mr. Alsop if he could get a telephone, as the aliens were not fake and wanted his photographer to take a photo for publication. Mr. Alsop said that there was one at the station. Rafferty further asked if they had got a camera. Mr. Alsop responded positively and went to search for it, but the aliens, coming to mutual agreement, moved around the room and quickly went out of the door. Mr. Rafferty followed them. When Rafferty was halfway to the barn, the device disappeared from the farm. All that was left was a steaming place in the mud and a little circle of burnt earth. Rafferty was sad because the greatest story in the world had gone off into the sky. Suddenly, he thought if the aliens had paid for it. He asked Mr. Alsop about payment. He replied that they had bought their own eggs to trade 6 years ago. They were star-shaped and they didn't know what to do with them, so they set them under the brooders. Only two of them hatched. The chickens were like hippopotamus and had six legs. The Alsops ate them on Thanksgiving occasion. Rafferty asked if they could show the bones of star ducks. Mrs. Alsop said that they were given to their dogs, and even the dog was dead now. She could show the bones of the dogs. Finally, Mr. Alsop came out of the parlor saying that he found the camera, but unfortunately, it didn't have a film. Now you see, this is the summary of the poem. इस summary में मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि Ward Rafferty, जो एक Times का reporter है, उसको एक call मिल जाता है और उस call में कहा गया होता है कि Alsop Farm के नजदीक एक दूरदराज गांव में, जहां Alsops रहते हैं, उनके गांव के पास बाज़ाब्ता तौर पे एक प्लेन क्रैश हुआ है, जहाज का क्रैश हुआ है, तो वो जो ही वहां आ जाता है, वो अपनी कार से बाहर निकलता है, तो वो सोचता है कि मेरे लिए न्यूज़पेपर स्टोरी हो गई, लेकिन उसको ऐसा वहां पे कुछ लग नहीं रहा है। जो ही वो अपनी कार से बाहर आ जाता है, तो Alsop's के घर के पास जाता है, तो वो वहां पे देखता है कि मिस्टर Alsop वहां पे है, और वो उससे पूछता है कि यहां पे कोई एयरप्लेन क्रैश हुआ है। मिस्टर Alsop कहता है नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो मिस्टर Rafferty जो है वो अब मिसेस Alsop की तरफ देखता है, उसको चेहरे मोरे से लगता है कि ये थोड़ी सी चालाक है, तो वो उससे पूछता है क्या मैम आपने देखा यहां पे कोई ऐसा कुछ क्रैश वैश हुआ है, तो वो कहती है नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर क्रैश हुआ होता तो उस जहाज के पंख होते तो कहती है वो ऐसी, लेकिन यहां पे एक मशीन आई हुई है और ऐसा कुछ भी नहीं, आप वो देख सकते हैं क्रैश वैश कुछ भी नहीं है यहां पे आप देख सकते हैं। तो Rafferty चाहता है कि वो उस मशीन, उस कंट्रैप्शन को देखे, तो मिस्टर Alsop उसको ले जाता है वहां पे, तो वो देखता है, उसको एक भद्दी सी मशीन लगती है, एक ऑकवर्ड मशीन लगती है, तो वो गोल मटोल सी होती है और वो बीच में थोड़ी सी कुशादा होती है। तो Rafferty सोचता है,
उसको ये पता नहीं चलता कि एयरशिप हो सकता है, वो सोचता है कि ऐसी वैसी कुछ मशीन है, वो सोचता है कि आज मैं अपने अखबार के लिए लिखूंगा कि लोकल फार्मर बिल्ड रॉकेट शिप फॉर मून वॉयज, कि मुकामी जमींदार ने एक रॉकेट शिप बनाया है, एक रॉकेट खलाई रॉकेट बनाया है चांद पे जाने के लिए, तो वो यहाँ पे ये सोचता है। लेकिन जब वो नजदीक जाने की कोशिश करते हैं उस मशीन के, उसको लगता है कि हवा में ही कुछ ऐसी इमेजिनरी लाइंस हैं जो उसको नजदीक नहीं जाने देती हैं, जैसे वो दूर ही रह पाता है, वो उसके नजदीक नहीं चला जाता, उसको लगता है, तो उसको लगता है कि वो किसी चीज के साथ जैसे टकरा रहा है लेकिन वो दिख नहीं रहा। तो एल्सप उसे कहता है कि यहां पे इन लोगों ने कुछ गैजेट लगाए हुए हैं ताकि बच्चों को इस मशीन के नजदीक जाने से रोका जाए। तो वो उसे कहता है कि ये वो मशीन है जिसमें वो एलियंस हैं, एक्स्ट्रा टेरिटोरियल्स, जो आज से 6 साल पहले भी आए थे और वो आज भी यहाँ पे आए हुए हैं। वो यहाँ इसलिए आए थे कि उन्होंने उससे पहले यहाँ कुछ अंडे लाए थे, वो आज यहाँ से कुछ अंडे लेना चाहते हैं, वो कुछ अंडे ले जाएंगे और कुछ उनके कुछ मुर्गियां ले जाएंगे और फिर उनके लिए कुछ दाना ले जाएंगे। दे विल टेक सम एग्स, दे विल गेट सम फीड एंड सम ब्रूडर्स फॉर दैट, सो दैट दे कैन रेज देम ऑन देयर ओन प्लेस, ताकि वो उनको अपनी जगह पे ट्राई करेंगे कि क्या यहाँ इस जमीन की मुर्गियां, अंडे, दाना वगैरह वहां उनके सयारे में ये वहां पे चूजे निकल सकते हैं। तो ये इससे कहता है कि 6 साल पहले ही आए थे, आज ये फिर आए हैं 6, तो उससे कहता है क्या मैं उनके पास जा सकता हूँ, वार्ड रेफर्टी, तो मैं उनसे बात करूंगा। तो उसे कहता है कि ठीक है आप जा सकते हैं, लेकिन उनके साथ बात करना इतना आसान नहीं है, वो छोटी मोटी सी मखलूक है, ऐसा लग रहा है वो कुछ ऐसे डिजिटल मखलूक सी लग रही है, उनके जो होते हैं वो कुछ एंटेना ऐसे वो खड़ा कर रहे हैं, जब वो आपको कुछ सुनते हैं तो वो उनको कोलाइट मतलब उनको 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 बंद करते हैं, कॉइल अप करते हैं, कॉइल अप करने के बाद वो खुद सुनने की कोशिश करते हैं, फिर वो आपके दिमाग पे असर करते हैं, फिर आपके दिमाग में लगता है कि आपके दिमाग में उन्होंने कोई काम बात डाली हुई है। तो इससे कह रहा है कि आपको उनका नाम पता है कि उनका नाम क्या है, तो ये अजीब अजीब गरीब नाम देता रहता है, कहता है कि जी हाँ मैं आपको बताऊंगा, इट इज समथिंग लाइक दैट पाउंडिंग एंड सम लाइक मिंटिंग अदर थिंग्स। तो यानी कहने का मतलब ये होता है जो लोहार की दुकान होती है तो वहां पे जो वहां पे वो लोहे के दागने का, लोहे को दाबने का जो काम वहां पे होता है, तो उसी तरह के वो है, कुछ नाम है उनका, तो इसको अंदाजा लगता है, तो जो वो होते हैं वो ब्लैक स्मिथ्स कहलाते हैं, इसका मतलब है ये स्मिथ होंगे, तो उनके नाम भी कुछ पता चलते हैं इसको। तो वो फिर चला जाता है, जो वो उनके पास आता है तो वो उसे कहता है कि मिस्टर सबसे कि ये कहाँ आए, तो वो उसे कहता है ठीक है आप अपनी उंगली उठाओ आपको पता चल जाएगा, आप उंगली उठाओ, तो इसको लगता है कि यह कोई बेवकूफाना काम के बता रहा है मुझे, अहमकाना बात, उंगली, लेकिन जो ही उंगली उठाता है तो उसको लगता है कि जैसे ये अपने तौर से कुछ इडियट सा हो गया। तो उसमें क्या होता है, क्योंकि जब ही ये अपनी फिंगर उठाता है इसको लगा कि जैसे कोई इसके दिमाग के अंदर कोई चीज घूम रही है, कोई इसको जैसे निचोड़ रहा है, कोई उसको जैसे उसके उसके दिमाग को निचोड़ रहा है, और उसको लगा कि अचानक उसको लगा कि एक खला पैदा हो गया और उसमें जैसे विजिंग अराउंड की बातें हो गई, जैसे वो कुछ आवाजें आ रही है, जैसे कोई चीज झिलमिला रही है, उसको लगा कि जैसे वो खला में जैसे घूम रहा है। तो कुछ वक्त के बाद उसके दिमाग से ये पूरी पिक्चर गायब हो गई, उसने देखा कि वो दरवाजे के साथ बैठा हुआ, उसको क्लचिंग, उसने दरवाजे को बड़ी मजबूती के साथ पकड़ा हुआ था। तो जब उसका दिमाग थोड़ा सा रिलीज हो गया, जो वो एलियन थे उस पर असर किया था, तो वो मिस्टर एल्सप से कहता है क्या यहाँ पे आपके पास टेलीफोन है, क्योंकि मुझे पता चल गया कि जो स्पेस से लोग आए हुए हैं ये फेक नहीं है, मैं अपने हेड पेपर के लिए, मैं अपने न्यूज पेपर के लिए हेडलाइन बनाना चाहता हूँ। तो वो उससे कहता है नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि वो टेलीफोन के जरिए अपने फोटोग्राफर को बुलाना चाहता था तो ताकि वो उनके उन एलियंस के फोटो भी ले सके। लेकिन मिस्टर एल्सप कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ स्टेशन जो है नजदीक गांव में कहीं पे, जिस तरह से पिछले जमाने में हमारे गांव में आज से 10-15 साल पहले वो किसी जगह पे VPT होता था गांव में एक जगह पे, वहां दूर पे है। तो फिर क्या, चलो अच्छा छोड़ो, कैमरा है आपके पास? तो मिस्टर एल्सप कहता है हाँ जी कैमरा तो मेरे पास है। तो वो अपने उस रूम में चला जाता है ढूंढने के लिए जहाँ पे मेहमानों को बिठाया जाता है। तो वो उतनी देर में वो वहां पे देखता है, वो वहां पे फंबलिंग कर रहा है, ढूंढ रहा है कुछ चीज।
तो इतनी देर में रेपर्टी बैठा हुआ है और एल्सब कैमरा ढूंढ रहा है, तो रेपर्टी देख रहा है कि वो जो एलियंस हैं उन्होंने वो एंटीने एक एक दूसरे की तरफ मोड़ दिए, वो कुछ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे आ गए और वो जल्दी से कमरे से बाहर निकल गई। तो रेपर्टी क्या है, रेपर्टी उनके पीछे पीछे भाग जाता है। जब रेपर्टी नजदीक निस्ब रास्ते तक पहुंचता है तो वो देखता है कि वो अपनी उस स्पेसशिप उस कंट्रैप्शन में बैठ गए, और थोड़ी देर के बाद उसने देखा कि कुछ थोड़ा सा धुआं उठा, थोड़ी सी भाप उठी, और वो देखता है कि कंट्रैप्शन आसमान में गायब हो गई और वहां पे कुछ थोड़ी सी जली हुई जमीन के आसार रह गई। तो रेपर्टी को लगता है कि कितनी बदकिस्मती की बात है, उसने आज बहुत सारी चीजें देखी थी लेकिन ये पूरी की पूरी बड़ी सी ग्रेटेस्ट स्टोरी ऑफ द वर्ल्ड जो थी वो जब सब आसमान में चली गई। अब क्या है, खत्म हो गई, आसमान में चले जाना, वो लोग आसमान में चले गए तो ये कहां से, जिसको ना कैमरा मिला ना टेलीफोन मिला कोई चीज, चूंकि स्पेस पर मिसफॉर्च्यून्स होती गई, बेचारे को कुछ नहीं मिला। ये वहां पे घुटनों तक कीचड़ में बेचारा भी फंस गया था वहां पे, तो ऐसी उसकी ये परेशानी हो गई। तो फिर ये परेशान हो जाता है, अब वो उनसे पूछता है, चलो अब उसको लगता है चलो कुछ ना कुछ तो भी मेरे हाथ में आ जाए। अब उनसे पूछता है अच्छा मुझे ये बताओ क्या आपको उन्होंने कुछ दे दिया वहां से ताकि वही शहादत के तौर पे देखा। उन्होंने हाँ, जब वो 6 साल पहले आए थे तो उन्होंने हमें वहां से कुछ अंडे लाए थे, वो सितार जैसे थे, इसलिए उनको सितार डक्स कहते हैं, सितार जैसे थे, जैसे वो तारे होते हैं, तारों की शक्ल जैसे थे वो, जैसे वो नुकीले नुकीले तारे होते हैं, दिखाते हैं हम पांच, तो उसमें से हमने वो रखे थे अपने ब्रूडर के नीचे रखे थे, तो वहां पे हमने वो मुर्गियों के नीचे रखे, उन्होंने उनमें से दो ही अंडे वो सी सकी, दो उनमें से हिप्पोपोटामस जो थे गेंडे नुमा उनमें से बच्चे निकले, उनकी 6 टांगे थी। तो ये कहता है चलो मुझे वही दिखाओ, वो चूजे दिखाओ। वो कहते हैं वो चूजे नहीं है, वो जब वो वहां से निकल गए अंडों में से, तो जैसे कि मैं अर्ज कर रहा था कि इन्होंने कहा जब वो अब रेफर्टी उनसे कहता है कि क्या आप मुझे कोई आसार तो हैं उनके, उन्होंने कुछ दे दिया होगा, तो वो कहते हैं हाँ वो 6 साल पहले आए थे, वो कुछ अंडे लेकर आए थे, हमने उन अंडों को क्या किया था कि अपनी मुर्गियों के नीचे रखा था, उनमें से दो ही अंडे जो है वो निकल गए, उसमें से वो सी सके वो मुर्गियां, तो उनमें से वो वहां पे जैसे वो हिप्पोपोटामस शक्ल के बच्चे उनमें से निकल गए, जैसे वो गेंडे नुमा बच्चे निकल गए गेंडे जैसे, तो उनकी 6 टांगे थी। अब ये कहना है उसे चलो उनमें से आप मुझे कोई उनमें से दिखाओ, कहते नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, हमारा एक थैंक्स गिविंग ओकेजन था तो हमने उसी थैंक्स गिविंग ओकेजन में उसको खा लिया। यानी वहां पे जैसे यहाँ पे भी कोई मुबारकबादी के दिन होते हैं, घरों में कोई तकरीब होती है तो उसमें हमने वो खा लिए, तो हाँ अभी कहता है चलो उसकी कम से कम कहीं पे आपके पास कहीं हड्डियां शड़ियां भी होंगी। कहा जी नहीं, उसकी हड्डियां जो थी वो हमने कुत्तों को खिला दी, अब वो कुत्ता भी नहीं है, कुत्ता भी मर गया, अगर आप चाहेंगे तो कुत्ते की हड्डियां आपको दिखा सकते हैं। ये एक्चुअली इफ यू रीड द ओरिजिनल स्टोरी यू विल नॉट स्टॉप लॉफिंग, यू विल नॉट हेल्प लॉफिंग, यू विल लॉफ डेफिनेटली, इट इज ए ह्यूमरस स्टोरी। तो अब बेचारा पशेमान हो जाता है, अब जब उसकी पूरी आस खत्म हो गई तो वो अब उनसे कहता है कि अब चलो अब इसमें क्या बनेगा। तो फाइनली क्या होता है इस कहानी में, अब ये इतनी कहानी जब मिसेस एल्सब कहती है तो अब वो एलियंस भी उड़ गए, सब कुछ उड़ गया, एल्सब अभी तक भी कैमरा ढूंढ रहा है, वो आता है जनाब कैमरा तो मिल गया लेकिन परेशानी यह है कि उसमें फिल्म नहीं है। इस तरह से ये कहानी जो है ये खत्म हो जाती है। नाउ लेट अस कम टू द कैरेक्टर्स इन द स्टोरी, वी हैव अपेरेंटली 3 characters in the story. They are Ward Rafferty, who is a Times reporter, we have Mr. Elsop and we have Mrs. Elsop. Let us see about these characters. In characters ke bare mein bhi jaise main pehle hi arz kar chuka hu, kahani mein characters hote hain, plot hota hai, theme hota hai, phir uske baad puri kahani hoti hai, to ye in characters ke bare mein hum janne ki koshish karenge. Ward Rafferty. In the story, the star Douglas Rafferty plays a reporter role. He was a sincere and dedicated reporter. He was a hard worker too. Once he heard the news that there was a plane crash near Elsop's house, he rushed to that place to cover the entire plane crash. But unfortunately, it was the wrong information. But actually, it was a contraption due to aliens' vehicle. They used to travel from their planet to Earth rarely. Rafferty wants to shoot all the things about aliens in his phone.
from the nearest fuel station, but unfortunately they left the place before he arrives, so he was unable to cover the story on that day. Now, if we see Rafferty is a hard-working journalist. Rafferty is a young man. He wants to be a very hard-working man. He is hard-working. He wants to be famous. Everybody wants to be famous, so Rafferty also does it. But as soon as he comes in this character, we see he is highly trying to do his best. But everything goes against him. यहाँ पे हम देखते हैं वार्ड रेफर्टी जो है वो टाइम्स रिपोर्टर है, कोशिश करता है वो बेचारा प्लेन क्रैश को कवर करने की, लेकिन जब प्लेन क्रैश नहीं है तो वो देखता है एलियंस का वहां पे स्पेसशिप है, फिर जब वो एलियंस को कवर करने की कोशिश करता है तो बदकिस्मती से वो भी चले जाते हैं उसके, फिर वो कभी कैमरा ढूंढता है बेचारा तो वो नहीं मिल रहा, कभी फोटोग्राफर को कॉल करने के लिए टेलीफोन ढूंढता है तो वो नहीं मिल रहा, तो आखिरकार ये भी देखना चाहता है कि कोई आसार ही अगर हाथ में मिल जाए तो वो कोई कहानी बना सकता था, लेकिन बेचारा बड़ी मेहनत करने के बावजूद उसके हाथ में कुछ नहीं लगता है. वी कैन सिंपली से दैट वार्ड रेफर्टी इज अ हार्ड वर्किंग मैन, ही वॉन्ट्स टू सी थिंग्स थ्रू हिज ओन आइज, उसको इन चीजों की अहमियत जहन में है, जिन चीजों की अहमियत, जैसे कैमरा की कितनी अहमियत है इस वक्त, जैसे टेलीफोन की कितनी अहमियत है, एल्सोपस इस बारे में कोई नहीं गौर नहीं कर रहे हैं, या वो उन्होंने देखा है स्पेसशिप से लोग आए हैं उनके लिए कोई बड़ी बात ही नहीं है, वो अपने काम में मगन हैं. तो इस तरह से रेफर्टी का करेक्टर जो हमें दिखता है वो बड़ा हार्ड वर्किंग है, बड़ा जबरदस्त करेक्टर दिखता है, मेहनती है, चालाक है, कोशिश करता है, लेकिन उसके हाथ कुछ नहीं लग पाता है. अब मिस्टर एंड मिसेस एल्सप, जैसा कि हम जानते हैं मिस्टर एंड मिसेस एल्सप लिव इन ए सेक्लूडेड रूरल पेरिफेरी, दे आर सिंपल बट क्लियर एट हार्ट, दे आर एक्सट्रोवर्ट्स and highly informal in their dealings. They are unaware about the happenings that are taking place in the outside world. They are absorbed in their own life. Elsops are naive folks who live in isolated areas and have little contact with the outside world. And one thing is there which we should keep in mind, that they are quite unlikely to realize the amazing encounter from the outer space, but they are people which are very much hardworking and honest. यानी हम यही देख सकते हैं कि वो मुकम्मल तौर पर मिस्टर एल्सोप और मिसेज एल्सोप कंप्लीटली देहाती जिंदगी गुजार रहे हैं. उनका मरना जीना उठना बैठना अपने खेतों खलियानों या अपने जानवरों के साथ है. वो बाकी दुनिया के लिए इतनी चीजें हैं, दुनिया ने इतनी एडवांसमेंट वहां पे की हुई है, टेलीफोन है, बाकी चीजें हैं, कैमरा एक है उनके घर में लेकिन उसमें भी कोई फिल्म शिल्म नहीं है, वो देखते हैं आप वो, और ये उनके लिए अहमियत इस चीज की नहीं है कि वहां पे ये जो एलियंस आए हुए हैं उनकी भी कोई अहमियत है, उन्होंने इस चीज को कुछ भी नहीं, क्योंकि वो बड़े सीधे साधे लोग हैं, वो हर चीज को उन्होंने एज इट इज ऐसे ही लिया हुआ है उस चीज को. इसलिए हम देखते हैं कि इस कहानी में जहां जहां भी मिजा पैदा हुआ है एल्सोप ने पैदा किया है, जहां जहां भी चीज देखा है मिसेज एल्सोप कर रही है, तो वो इतना इतना काम रेफर्टी कर रहा है लेकिन उसके काम का उलट हो रहा है, सब कुछ उलट हो रहा है. तो एल्सप को इसका कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बिकॉज दे आर सिंपल पीपल, दे आर ऑनेस्ट पीपल, दे आर एक्सट्रोवर्ट्स, यानी वो अंदर जिसको हम ये भी कह सकते हैं कि वो जो कुछ है उनके उनके दिल में जो है वो जुबान पे लाते ही है या उनके एक्शन से जाहिर है, वो ऐसा कुछ भी नहीं है उनके अंदर कोई इस किस्म की कोई जिससे हम कहेंगे वो दुरुखापन नहीं है, जो कुछ भी है वो सामने लाके रखा है उन्होंने. दिस इज द करेक्टर ऑफ दिस थिंग्स. नाउ लेट अस कम, इफ यू गो थ्रू योर बुक यू विल फाइंड देयर यू हैव सम इंपॉर्टेंट वर्ड्स यू विल फाइंड इन द स्टोरी दैट आई हैव ट्राइड टू फाइंड आउट एंड एक्सप्लेन फॉर यू. आई विल बी गिविंग यू द मीनिंग्स ऑफ दिस वर्ड्स. नंबर वन वर्ड इज देयर होक्स, इट मीन्स फ्रॉड, इट मीन्स एनीथिंग इंटेंडेड टू डिसीव, मीन्स होक्स. आजकल होक्स होता है यानी कोई फ्रॉड पर वहां पे ऐसा हुआ लोग दौड़ते हैं जी ये क्या है, फिर वहां पता चलता है तो ऐसा कुछ भी नहीं था. सो वी कैन से दिस इज अ काइंड ऑफ ए होक्स. एज जैसे रेफर्टी को भी लगता है कि उसको जब कहा गया है कि यहाँ पे क्रैश हुआ है वो आता है तो उसको लगता कुछ भी नहीं, वो समझता है ये फ्रॉड है, ये होक्स है. इसी तरह से वेदर्ड मीन्स डिसकलर्ड, इट मीन्स डिसकलर्ड एंड डैमेज्ड बाय द वेदर, यानी मौसम के साथ साथ जो चीज खराब हो गई. इसी तरह से फिलीग्री,
फिलिग्री मीन्स डेलिकेट एंड इंट्रिकेट कार्विंग और ऑर्नामेंटेशन जो आप मकान में करते हैं वो कार्विंग होती है, वो चीजें, ये चीजें करते हैं आप, दैट्स कॉल्ड फिलिग्री। अकॉर्डिंगली बॉर्न, बॉर्न इज, इट इज एक्चुअली यू विल सी ए प्लेस वेयर यू कीप यूर दीज कैटल। देन फोनी ट्रिप, फोनी टिप, वहां पे एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, मीन्स इट इट मीन्स फेक इंफॉर्मेशन। फोनी टिप मीन्स फेक इंफॉर्मेशन, गलत खबर, अनरियल। एंड रेक्ड मीन्स रूइंड, डिस्ट्रॉयड। आई एम रेक्ड, अगर कोई कहता है खुदा ना खासा, ओ आई एम रेक्ड मीन्स आई एम डिस्ट्रॉयड, मैं तो बर्बाद हो गया, तबाह हो गया। इसी तरह है कंट्रैप्शन, इट इज ए डिवाइस और मशीन दैट लुक्स ऑकवर्ड। कंट्रैप्शन उस जैसी मशीन को कहते हैं जो बदी सी लगे, जो जिसको देखकर कोई इंटरेस्ट ना जगे, दैट इज कॉल्ड ए कंट्रैप्शन। देन यू हैव वर्ड शव, शव मीन्स पुश फोर्सफुली। व्हेन यू पुश फोर्सफुली समथिंग यू कॉल इट, यानी जोर से किसी चीज को आप पुश करते हैं यहां से, धक्का मारते हैं यहां से, दैट इज कॉल्डिंग शो। जिस तरह से क्रैक, क्रैक पॉट, क्रैक पॉट मीन्स वन हु इज अ स्टूपिड, ओ यू आर ए क्रैक पॉट, स्टूपिड, बेवकूफ। गैजेट, गैजेट किसी भी चीज को कह सकते हैं जो एक स्मॉल डिवाइस या मशीन होगी, जैसे मोबाइल है आपका, इट इज ए गैजेट। जैसे आपके सामने ये टीवी स्क्रीन है इस वक्त आप देख रहे हैं, इट इज ए गैजेट। या और भी बहुत सारी चीजें हैं जिनको आप गैजेट का नाम दे सकते हैं, लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, ये सब जिंदगी के गैजेट्स, दीज आर कॉल्ड गैजेट्स। देन ब्रूडर, ब्रूडर मीन्स इट, अगर ये मशीन के तौर पे ले ले तो वो चीज जिसमें आप कोई अंडा शंडा डाले तो उससे वो चूजे निकल आए, लेकिन आमतौर पे ब्रूडर हेन को ही कहा जाता है कि उसके नीचे अंडे रख दिए तो उससे उसके यंग मनस निकल आते हैं। दैट मेक्स द यंग मनस कम आउट द एग्स बाय हैचिंग। इसी तरह से डाउन पॉट, इट मीन्स अ सोफा दैट कैन बी कन्वर्टेड इनटू अ बेड, यानी एक ऐसा बेड, ऐसा सोफा जिसको आप फिर बेड में तब्दील कर सकते हैं, दैट्स कॉल्ड अ डाउन पॉट। देन स्किकली, इट मीन्स इरेग्युलर इन शेप, जो शेप में एक जैसा ना हो, इरेग्युलर हो, मतलब उसको आप कहते हैं स्किकली। एनविल, इट मीन्स अ हैवी ब्लॉक ऑफ आयरन ऑन विच हीटेड मेटल्स आर शेप्ड बाय हैमरिंग, यानी जो अगर आप गए होंगे कभी किसी आहंगर, किसी लोहार की दुकान में, आप देखते हैं उसके सामने एक बड़ी सी वो होती है, वो लोहे की, लोहे का एक तख्ता सा होता है पड़ा हुआ, उस पर जब वो वहां से निकालता है वो गर्म लोहा उस पर रखता है, फिर उसके ऊपर हैमर मारता है, जिस चीज के ऊपर मारा जाता है, जो तख्ती, जो तख्ता सा होता है, उसको क्या, दैट इज कॉल्ड एन एनविल। कोशिर पोर्ट्स तथ बना यरन। देन विज, विज मीन्स टू मी मूव वेरी फास्ट, टू मूव वेरी फास्ट इज कॉल्ड विजिंग। जैसे हम हमारे जहन में कोई चीज तेज तेज भाग रही है, दैट इज कॉल्ड विजिंग। accordingly demurely, demurely means in a quiet and well behaved manner, bilkul acche se sleeke se akhlaq mand tareeke se koi cheez hogi, koi acche se koi cheez hogi to is tarah se, that we call it is demurely good। this is as I was dropping, किसी को किसी चीज को कान लगा के सुनना, यानी दो लोगों के बीच में कोई आपस में कोई बात हो रही है तो तीसरा एवाज ड्रॉप कर रहा है, उनकी कहानी को सुनने की कोशिश कर रहा है, उनकी बात को सुनने की कोशिश कर रहा है। लेट वन्स प्राइवेट कन्वर्सेशन, लिसनिंग टू वन्स प्राइवेट कन्वर्सेशन इज कॉल्ड एवाज ड्रॉपिंग। देन यू हैव पार्लर, पार्लर मीन्स ए लिविंग रूम वेयर यू ट्रीट यूर गेस्ट्स। पार्लर यानी जिसको आप मेहमान के खाना कह सकते हैं, जहां पे आप बच्चों को, मेहमान आकर के उनको रिसीव करते हैं, दैट्स कॉल्ड ए पार्लर। देन यू हैव फंबलिंग, फंबलिंग मीन्स ट्राइंग टू फाइंड समथिंग इन डार्कनेस, अंधेरे में किसी चीज को टटोलना, दैट्स कॉल्ड फंबलिंग। देन स्कैटर्ड, इसमें आपको एक वर्ड यह भी मिलेगा, इट मीन्स रश्ड आउट, बाहर निकल जाना तेजी से। स्वेलो, स्वेलो इट इज अ स्मॉल बर्ड विद पॉइंटेड विंग्स एंड ए टेल विद टू पॉइंट्स। यहाँ पे ये आपको बताना भूल गया, लिखना भी भूल गया हूँ, जो वो हिपोटामस की के बात करते हैं, वो कहते हैं कि उनकी शक्ल जो थी अंडों की, वो एक स्वेलो, स्वेलो को आप ऐसे भी कह सकते हैं जैसे अबाबील होती है, जिन्हें जिसके वो जो टेल होता है उसके दो पॉइंट होते हैं, जैसे ये कच्चे जैसे होती है,
जिनको आप कहते हैं अबाबिल जोन, जिनको आप कहते हैं, सॉरी फॉर यूजिंग माय लोकल लैंग्वेज बिकॉज आई नो बिकॉज मेजोरिटी ऑफ माय स्टूडेंट्स विल बी फ्रॉम माय लोकल लैंग्वेज, दे विल बी एक्सपर्ट, बट द स्टूडेंट्स हु आर नॉन कश्मीरीज, फॉर देम इट इज वेरी मच दैट इट इज अबाबिल, अबाबिल जिसको आप कह सकते हैं स्वेलो, जो बहारों के महीनों में घरों के अंदर आकर के घोंसला बनाती है, उसको कहते हैं अबाबिल। सो वहां पे वो कहते हैं कि अंडे जो थे उसमें से वो कुछ मतलब थोड़ी सी शक्ल उनकी स्वेलो के साथ मिलती थी और थोड़ी सी शक्ल उनकी गेंडे के साथ मिलती थी, दैट इज कॉल्ड स्वेलो। नाउ देर आर ऑल्सो सम फ्रेजेस एंड देयर मीनिंग्स, फ्रेजेस भी यहां पे आए हैं। वन इज काइंड ऑफ, इट मीन्स इन ए वे, काइंड ऑफ मीन्स इन ए वे, गेट मैड मीन्स बिकम एंग्री, गेट मैड बिकम एंग्री, राइट अवे मीन्स इमीडिएटली, Hold in means control oneself and not show one's feelings. कभी हम किसी को कहते हैं please hold on, please hold in, मतलब सबर करो, control करो, in a huff means in a fit of anger, गुस्से की हालत में, come in handy, prove to be useful, fix up something means to repair something in order to improve it, यानी आप किसी चीज को fix up करते हैं, यानी किसी चीज को improve करते हैं, रिपेयर करते हैं। ए स्टडी टैटू, द साउंड मेड बाय द क्विक रिदम ऑफ फीट रनिंग ऑन टू द ग्राउंड, स्टडी टैटू, जब आप कोई मतलब जैसे कदमों के चलने की थाप थाप चाप चाप जो होती है उसको वी कॉल दैट ए स्टडी टैटू, मीन्स द साउंड मेड बाय द क्विक रिदम ऑफ फीट रनिंग ऑन द ग्राउंड। देन यू हैव द फ्रेजेस लिक समवन मीन्स डिफीट समवन, ओ ही वॉज लिक्ड means lick someone, defeat someone, go sir means turn bad, go sir means it means to turn bad. Now let us come to the conclusion of this story. The readers are advised to go through the story and read it thoroughly, kyunki mumkin nahi hai ki puri 2-3 din mein jo prose ki kahani padhi ja sakti hai classroom mein usko yahan pe puri tarah se टेक्स्ट को पूरी तरह से डिस्कस नहीं किया जा सकता है, लेकिन टेक्स्ट में जो इम्पोर्टेंट है, जो आपकी समझ में बात आ जाए, वो यहाँ पे डिस्कस की गई है। आपसे एडवाइस किया जाता है दैट यू रीड द स्टोरी थॉरोली, आपके जो मेन वर्ड्स जो इसमें आए हैं डिफिकल्ट वर्ड्स उनका मीनिंग दिया हुआ है। एंड वेन यू रीड द स्टोरी आई बेट दैट यू विल हार्टिली लाफ वेन यू गो थ्रू द डिटेल्ड अकाउंट ऑफ द कंटेंट, and you will come across the simplicity of the village folk and the Aesop's and the hard working and inquisitive nature of Ward Rafferty. You will see to it. Now it will be easy to comprehend and solve the exam questions once you go through this story based on science fiction. और उसके बाद जो questions आपके पास आते हैं वहाँ पे वो आप आराम से, अगर आपके जहन में ये कहानी आ जाती है, आ गई है, if you are good at writing English in your own words, if you are good at speaking and understanding and comprehending English, I bet that you can do anything from this much of lessons. It is a 40 lesson, 40 minute or 45 minute or 50 minute lesson. You will definitely get benefited from this lesson. I hope that even if you don't read this lesson, but if you are given some questions to answer for it, I hope that you will answer these questions. Next time, I will be with you with some next grammatical item. Till then, thank you very much. Thank you for all.